वेल गाइस, आज का व्लॉग स्टार्ट होता है एक मक्खी के चाय पीने से। तो चेक इट आउट कि इस तरीके से सुबह का टाइम था तो सोचा मैं मक्खी को थोड़ी सी चाय डाल। उसके बाद मौसम जो था वो इतना ज़बरदस्त हो गया था और ऐसे मौसम में नाश्ता करने का तो अपना ही मज़ा है गाइस। चेक इट आउट, क्या वेदर है, क्या बेहतरीन मौसम है। और हमने आराम सुकून से बनवा लिए अंडे, पराठे और चाय, और उसके बाद हमने स्टार्ट कर दिया अपना नाश्ता। और साथ ही साथ में वेदर इतना डार्क हो गया, इतना ख़तरनाक हो गया कि आप देखेंगे और आप परेशान हो जाएंगे।